हाय वेलकम टू जूरी पेट एसोसिएशन। माय नेम इज ईशान। दोस्तों मेरे चैनल पे कुछ गिव अवे चल रहा है, एक जर्मन शेफर्ड का और एक कल्चर स्पीच का। उसमें पार्टिसिपेट करने के लिए अगर आप लोगों ने मेरा चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा और गिव अवे का वीडियो का लिंक आपको आई बटन में नहीं तो स्क्रीन में मिल जाएगा। और उससे अभी जो ये मेरे पास पपी अवेलेबल है, दिस वन इज लैब्राडोर पपी 40 डेज ओल्ड लैब्राडोर पपी, और ये फीमेल पपी है, अवेलेबल है पुणे में, लेकिन ऑल ओवर महाराष्ट्र पे डिलीवरी हो जाएगा। सो इफ़ एनीबॉडी रिकॉर्ड देन सेल ऑन स्क्रीन, उसमें कॉल करके आप डिटेल्स वगैरह ले सकते हैं या व्हाट्सएप में वीडियो और पिक्चर वगैरह पपी का मांग सकते हैं। और ये पपी काफ़ी लो प्राइस में है, यूजुअल प्राइस में है। प्राइस इज ओनली 12,000 फॉर दिस सिंगल पपी। सो इफ़ एनीबॉडी रिकॉर्ड देन सेल ऑन स्क्रीन।